Okay. Good morning to all of you. Good morning, Roshni. Good morning. Good morning, sir. Okay. So yesterday I wanted to derive that formula, H equal to 2t cos theta upon r rho g. For that, I just briefly describe, consider a container in which let us say there is water, any liquid, okay, whose angle is acute, then only it will rise, okay? And there is a capillary tube of radius theta r, all right, which is dipped inside this liquid. Yet h will be the height by which liquid rises. T be the, what must be T, Alok Gupta? T kya hoga, Alok Gupta? Yes, sir. What is capital? The surface tension. That's right. Rho is the density of liquid, g is the acceleration due to gravity. Now, T is the tension, surface tension. All right, theta is the angle of contact. Vertically opposite angle, if I take, this will have two components, T cos theta and this will be T sin theta. T sin theta will get cancelled. But T cos theta per unit length, ye dhyan rakhna, surface tension is not force, but it is force on every unit length. So T cos theta per unit length acts on the circumference, and therefore upward force will be T cos theta into 2 pi r, force per unit length into length. This will be the upward force. And your downward force, ये upward force की क्या क्या करता है, लिक्विड को बोलते हैं छल ऊपर, तो लिक्विड ऊपर जाना चालू करती है। कब तक जाएगी? जब तक कि डाउनवर्ड फोर्स ड्यू टू वेट ऑफ द लिक्विड, ड्यू टू वेट, इतना जो ऊपर लिक्विड चढ़ा है ना, उसका वेट विच विल बी इक्वल टू व्हाट, एम इंटू जी। वेट का फॉर्मूला है एम जी। एम क्या होगा? एम इज नथिंग बट डेंसिटी इंटू वॉल्यूम इंटू जी। वॉल्यूम क्या होगा? एनीबडी कैन टेल मी वॉल्यूम इफ आर इज द रेडियस एंड एच इज द हाइट? एनीबडी, व्हाट इज द वॉल्यूम? R is the radius, h is the height. What is the volume of this much? Anybody? 10 standard mensuration. Pi r square h. That's right answer. Actually, in this, I'm ignoring, actually, ये वाला है ना, इतना वेट ऑफ द लिक्विड आई हैव इग्नोर, बट इट इज वेरी स्मॉल। ये तो इतना पानी भी आएगा उसके अंदर, हम लोग सिर्फ इधर तक ले रहे हैं, इतना पानी को इग्नोर किया, कितना, इतना इतना, ऑल राइट। सो दिस इज अपवर्ड फोर्स एंड दिस इज डाउनवर्ड फोर्स। नाउ इफ द लिक्विड लिक्विड स्टेबल एट दैट हाइट, व्हाट विल हैपन? दिस टू मस्ट बी इक्वल, अपवर्ड फोर्स मस्ट बी इक्वल टू डाउनवर्ड फोर्स बिकॉज द लिक्विड इज स्टेबल। तो अपवर्ड फोर्स और लेट्स से डाउन एच ऑफ टी पर लिखिए, तो लेट्स से डाउनवर्ड फोर्स इक्वल टू अपवर्ड फोर्स एंड देयरफॉर रो इनटू पाई आर स्क्वायर एच इनटू जी इज इक्वल टू टी कॉस थीटा इनटू 2 पाई आर, टी कॉस थीटा इनटू 2 पाई आर, ऑलराइट। एंड what will happen, this pi and pi will get cancelled, h का this r square और h को जो simplify करेंगे तो answer आ जाएगा 2t cos theta upon r rho g। this formula you have to learn by heart, और t का formula बोलेंगे तो t का formula क्या आएगा, cross multiply कर दो, h r rho g upon 2 cos theta। दिस वे वी कैन डिराइव, इसमें बेसिकली अपवर्ड फोर्स डाउनवर्ड फोर्स की वैल्यूज बराबर याद रखोगे, द डेरिवेशन विल बिकम वेरी सिंपल। खाली ध्यान रखना, टी कॉस थीटा इज नॉट फोर्स, सरफेस टेंशन इज नेवर इक्वल टू फोर्स। ओके, लेट मी आस्क रोशनी, सरफेस टेंशन इक्वल टू व्हाट अपॉन व्हाट? रोशनी, एफ अपॉन एन, दैट इज राइट, फोर्स अपॉन लेंथ, फोर्स अपॉन लेंथ। सो यू नो
peak of theta is the force acting on each and every part of the ring whose length is 2 pi r. Therefore, total force, upward force will be peak of theta into 2 pi r. And downward force will be what? इसका जो वेट है इस फोर्स के कारण लिक्विड ऊपर चढ़ता चढ़ता जितना तक चढ़ता जब तक कि डाउनवर्ड फोर्स जो वेट बिकम्स इक्वल टू द अपवर्ड फोर्स जो वेट क्या होगा वेट इफ m इज द मास ऑफ वाटर कंटेंड इन द कैपिलरी ट्यूब तो वेट विल बी mg मास इज नथिंग बट डेंसिटी इनटू वॉल्यूम वॉल्यूम इज नथिंग बट एज राइटली टोल्ड बाय भागेश वॉल्यूम इज पाई आर स्क्वायर h इट्स अ सिलेंडर का वॉल्यूम इट्स अ सिलिंड्रिकल थिंग g इक्वेटी downward force equal to upward force downward force equal to upward force we get rho pi r square hg yeah equal to t cos theta into 2 pi r therefore x answer aega 2 t cos theta upon r rho g or t answer aega h r rho g upon 2 cos theta there you are this is the kabhi kabhi student log mere ko bolte sir वो अगर इतना वेट हम लोग लेंगे तो क्या होगा अगर हमने इतना इसका जो वेट हमने इग्नोर किया था वो अगर ले लेंगे तो क्या होगा वो इग्नोर कर दो उसकी जरूरत नहीं है h के बदले है ना वहां पे लिखना h प्लस r बस इतना सा चेंज h के बदले अगर वो लेना है इनटू अकाउंट दिस मच वेट विच वी इग्नोर ड्यू टू तो अगर लेना है तो h के बदले लिखना होगा h प्लस छोटा r बाई थ्री ये डेरिवेशन हो गया है आपके सामने अब यहाँ पे डेरिवेशन से आप एक बात बताओ मुझे एक बात मुझे बताएंगे आपको व्हाट इज एच का रिलेशन विद आर डायरेक्टली और इनवर्सली एच का रिलेशन आर के साथ क्या है इनवर्सली दैट्स राइट इसका मतलब क्या जितनी पतली ट्यूब होगी जितनी पतली यानी रेडियस जितनी छोटी होगी उतनी हाइट ज्यादा होगी एच इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी मतलब जिसकी डेंसिटी एकदम कम होगी लिक्विड की नहीं उसकी हाइट ज्यादा होगी मगर जी तो कॉन्स्टेंट है एच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पी जिसका सरफेस टेंशन ज्यादा होगा उसका एच भी ज्यादा होगा और रिमेंबर फॉर क्लीन ग्लास and pure water theta is taken as 0 degrees theta lete hum log 0 degrees therefore what is cos theta equal to 1 cos theta equal to 1 right and therefore h ka answer aayega 2t upon r rho g ye dhyan rakhna matlab cos theta 1 ho jata hai These are the basic things which you should know. All right. So, इसको ध्यान में रख के H का फॉर्मूला मैं बार बार पूछता रहूंगा सभी को आंसर आने चाहिए अगर मैंने बोला कम ऑन H का फॉर्मूला बोल तो आपको बोलना है H equal to 2t cos theta upon r rho g ये आंसर मुझे चाहिए क्लास के अंदर वैष्णवी what is the formula for H 2t cos theta upon r rho g Where R is what? R क्या है? नहीं मालूम तो नाम बता दो। हाँ, radius किसका? Radius of capillary tube. That's right, Vaishnavi. I like it. नहीं आता है तो भी मैं कुछ नहीं बोलूँगा, but answer चाहिए मुझे. Okay, अब है ना? इसके बाद हम लोग देखेंगे. What happens to change in surface tension due to impurities present? जो पानी के अंदर या किसी भी लिक्विड के अंदर impurity डाल दी तो सर्विस टेंशन की हालत क्या होवत है क्या होती है ये हमको देखना है तो ध्यान रखो जब है ना हम उसके अंदर नमक डालते हैं सोडियम क्लोराइड सॉल्ट तो सर्विस टेंशन ऑफ वाटर इंक्रीजेस बढ़ जाते हैं लेकिन अगर उसके अंदर जैसे अल्कोहल डाला या डिटर्जेंट डाला या फिनॉल डाला तो सरफेस टेंशन ऑफ वाटर डिक्रीजेस देयर आर टू टाइप्स ऑफ इंप्योरिटी सॉल्युबल एंड इनसॉल्युबल तो उसके बारे में सिंपल सा नोट है आई वुड लाइक समबडी टू रीड उष्णा इज दैट पेपर इन फ्रंट ऑफ यू
एक्सप्लेन द इम्प्यूरिटीज, ये वाला पेपर निकालो ना उष्ण सर, इफेक्ट ऑफ, वो जरा पढ़ डालते हम लोग सो दैट दिस विल बिकम क्लियर ऑन सरफेस टेंशन. Explain the effect of impurities on surface tension, right? The effect of impurities on surface tension of liquid can be either due to dissolved impurities or due to the impurities on the surface of the liquid. When highly soluble impurity like common salt, barabar hai. Avad ban? It, no sir. It is found that surface tension of water increases when a sparingly soluble substance is like phenol or alcohol is dissolved. Suno, Ushna. Arre Ushna, aapki awaaz gayab ho gayi. Asif, aapke paas hai notes ye? Asif Raja? Yes, sir. If insoluble impurity added into water, surface tension of water decreases. हम लोग है ना ये करते मालूम है, हम लोग जब कपड़े धोने रहते हैं तो उसके अंदर डिटर्जेंट डाल देते हैं, तो सवाल उठता है डिटर्जेंट काहे डालते हैं, क्यों डालते हैं? रिमेम्बर द मोमेंट वी ऐड डिटर्जेंट सरफेस टेंशन ऑफ वाटर डिक्रीजेस, उसका सरफेस टेंशन एकदम कम हो जाता है. अच्छा डिटर्जेंट होगा तो बहुत ज्यादा कम होगा, ऑलराइट. और जैसे ही डिटर्जेंट डालने से सरफेस टेंशन कम होता है तो ये वॉटर कैन गो इनटू द पोर्स, अंदर अंदर घुस जाता है जहां पे गंदगी रहती है, मैल रहता है, और उसको बराबर निकाल लेते हैं. बेसिक आंसर इज ड्यू टू एडिशन ऑफ डिटर्जेंट सरफेस टेंशन ऑफ वॉटर डिक्रीजेस एंड देयरफॉर वी कैन क्लीन द क्लोथ इजीली बिकॉज देन वॉटर कैन एंटर इनटू द पोर्स ऑफ द क्लोथ एंड रिमूव द डर्ट. साफ पढ़ डालो उतना पार्ट बेटा, वी क्लीन इतना पढ़ो, वी क्लीन द टेक क्लोथ्स containing oil stains sticking to cotton or other fabric by adding detergents or soap to water. Addition of detergent in water results in reducing surface tension. Water now can easily penetrate through the pores of the clothes and can clean the dirt on the clothes. अबे ना ये देखो example है, ये note पढ़ो ना, इस direct समझ में आ जाएगा, read करो. Note, by sprinkling oil in the sea, the waves calm down due to decrease in surface tension of water, and thereby the height of water waves is also reduced. मतलब क्या होता है जब तूफान आता है, तूफान ये समझो हमारी ऐसी बोट है और ऐसी बड़ी बड़ी लहरें चल रही है, और ऐसा पाया गया कि इसके अंदर अगर ऑयल डाल दो, यहाँ पे ऑयल स्प्रे कर दो, हमारी शिप या नाव या जो भी है इट विल रिमेन सेफ. ऑलराइट, एक और एग्जाम्पल देना चाहूंगा मैं आपको, फॉर वेरी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल. यू नो मच्छर जो होते हैं ना, मलेरिया, डेंगू, ये सब, वो लोग सरफेस टेंशन ऑफ वाटर का एडवांटेज लेते हैं. मतलब मैंने बताया लिक्विड सरफेस एक्ट्स लाइक अ स्ट्रेस इलास्टिक मेम्ब्रेन, एकदम पतली सी मेम्ब्रेन होती है जिससे वाटर स्पाइडर चलता भी है उसके ऊपर. ये स्मार्टली क्या करते मालूम है ये मच्छर लोग, उसके ऊपर अपने छोटे छोटे नन्हे मुन्ने अंडे सरफेस टेंशन की बदौलत उसके पानी के ऊपर रख देते हैं. ये उसके एग्स है, एग्स ऑफ mosquitoes. Alright. They are very dangerous. Once they grow up, they will become mosquito and they will start spreading the disease. इसलिए हम लोग करते हैं कि जब kerosene डालते हैं ना, जैसे ही kerosene इसके ऊपर उल्टा, okay, kerosene डालते ही क्या होता है, surface tension of water decrease, क्यों कम हो जाता है.
और इसलिए ये जो सरफेस टेंशन की के कारण इसकी वीक हो जाती है, वीक होकर टूट जाती है। और ये जो अंडे के फंडे अंदर जाते सब पानी के अंदर, और यू नो दे ऑल आर डिस्ट्रॉयड, एंड देयरफॉर वी स्प्रेड केरोसिन सो दैट सरफेस टेंशन ऑफ वाटर डिक्रीजेस एंड अंडे गोज डाउन एंड वी आर सर्वाइव्ड बिकॉज मॉस्किटोज डू नॉट बी एबल टू हैच देमसेल्व्स इनटू becoming a good mosquito. I hope that's clear. All of you understood this? Bachcho, Asif, clear hai ye beta? Yes, sir. Okay. Iske baad, mere ko ek baar Asif aaya mere paas aur mere ko bola sir, aapne sab bataya, lekin mujhe batao, pani ko garam karenge to kya hoga? Surface tension increase hoga ki decrease hoga? ऐसा क्वेश्चन पूछा किसने? आसिफ ने। माज, ओ माज, से यस नो। यस सर। आसिफ ने क्या क्वेश्चन पूछा था मेरे को? सरफेस टेंशन डिक्रीज। व्हाट डिड आसिफ आस्क मी? Prisha, what did Asif ask me? Sir, what will be the effect of the surface tension if the water is reduced? And Maj, agar next time tumne answer nahi diya, mereko aisa simple sa answer, I'll remove you. Aapko class ke andar aana hai, to dhyan se sunna bhi hai. Okay. So, you must understand, it is found that as the temperature increases, as temperature increases, surface tension decreases. ये खाली ध्यान में रखना। जैसे जैसे temperature बढ़ते हैं, वैसे वैसे surface tension कम होता है. You know, if T is the surface tension at some temperature T, and T zero is the surface tension at 0 degrees centigrade, this formula is T equal to T zero 1 minus alpha theta, where alpha is a constant. So ये आपको एक फॉर्मूला ध्यान में रखना है, ऑलराइट? इससे ज्यादा कुछ नहीं, खाली इसमें गड़बड़ हो गया है। गड़बड़ क्या हुआ मालूम है? जो सेकंड पैराग्राफ है ना, उधर नंबर वन लिखना है आपको, और जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसको नंबर टू लिखना है। देयर इज अ सर्टन टेम्परेचर एट विच सरफेस टेंशन बिकम जीरो, सर्टन टेम्परेचर at which surface tension equal to zero is called critical temperature. It's called critical temperature. It's called critical temperature. Ab main summarize karta hu. I'm going to ask whatever I'm speaking. As the temperature increases, surface tension of a liquid decreases. If T is the surface tension at any temperature T, and T0 is the surface tension at temperature T0, then T equal to T0 1 minus alpha theta. Ye formula aapko dhyan rakhna hai. Alpha is a constant, and it will depend upon the nature of the liquid, which depends upon the nature of the liquid. At temperature T0 is the temperature at theta, the surface tension at temperature theta, and T0 is तो बेसिकली एक लाइन तो जरूर पूछ लो, बोलिए मेरे को, एज द टेम्परेचर इंक्रीजेस सरफेस टेंशन डिक्रीजेस। माज इसका इतना बोल, माज। एज द टेम्परेचर इंक्रीजेस सरफेस टेंशन डिक्रीजेस। दैट इज राइट, पूरा ध्यान रखो लेक्चर के अंदर। ओके, इसके बाद हम लोग ना करना चाहेंगे एक छोटी थियरी, लेकिन दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट। वो कॉनकेव कॉन्वेक्स और प्लेन सरफेस की वो थ्योरी का ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है, मैं उसको अभी फिलहाल नहीं कर रहा हूँ। हम लोग करते हैं कुछ कुछ प्रॉब्लम, हम लोग चलेंगे प्रॉब्लम की ओर। आपके पास नोट्स है? सभी लोग नोट्स ले आओ सामने। एक बार आप वीडियो से हटेंगे चलेगा मेरे को, वीडियो से हटके ये नोट्स अपने सामने रखो। सब लोग, आई एम गिविंग यू 30 सेकेंड टाइम, 30 सेकेंड में बुक लेके आ जाओ।
आ गई बुक सबके सामने। हाँ पहले तो है ना सीरियल नंबर शेप फिगर एंड लेंथ इन कॉन्टेंट। Needle. Hey, go and copy along with me. Suppose there is a needle of length L. Because needle has two sides, this side as well as this side, total length in contact will be 2L. Total length in contact will be 2L. You copy karo. Then wire frame okay, ये suppose wire frame है sir, थोड़ा बड़ा लिखना। हाँ wire frame में बोल रहा हूँ तो इधर से देखो wire frame है। हाँ this is A, this is B, it is as good as there are four needle, A, दो तीन चार, चार needle है। So what is the length of this needle? 2A. It's got 2B. It's got 2A or it's got 2B. So it will become 4A plus 4B or that is equal to 4 times A plus B or twice the perimeter. Twice the perimeter. Number 3. Thin ring. I don't know why no book has given this, but they have used in the problem. Thin ring. Ye ring hai. Right, of radius chota r. So length will be twice the perimeter, that is 4 pi r. Length in contact will be 4 pi r. Fourth, thick ring. Thick ring, yane? That is, this is of radius chota a and outer is of radius chota b. So it will be 2 pi a plus b. Because inner circumference plus outer circumference will become the length in contact. Okay, panchwa. Wire rectangular plate. Plate, yani this is solid. Huh? This is A, this is B. So what is the length in contact? Just perimeter, equal to perimeter. And that is equal to 2 times A plus B. Twice the perimeter kitha aega? Jab hollow hoga wire frame hogi to. And then circular plate. Plate yani again solid. So length will be 2 pi chota r. 2 pi chota r. ये लेंथ की बात हो गई। अब आपको ये भूलना नहीं है, एरिया ऑफ ड्रॉप, एरिया ऑफ बबल। लेट मी आस्क, ये मैंने दो तीन बार बोला है, एरिया ऑफ ड्रॉप क्या होगा हुसैन दागीना? हुसैन दागीना, एरिया ऑफ ड्रॉप क्या होगा? इफ आर इज द रेडियस। Yes, sir. क्या है एरिया ऑफ ड्रॉप एंड व्हाट इज एरिया ऑफ बबल? क्या आई डू नॉट लाइक दिस अस्का अस्का से यस और नो यस सर व्हाट इज द एरिया ऑफ ड्रॉप नहीं मालूम देखो दिस इज व्हाट आई डोंट लाइक ओम मिस्त्री एरिया ऑफ ड्रॉप 4 पाई आर स्क्वायर दैट्स राइट एंड व्हाट इज एरिया ऑफ बबल विद द बट सर 8 पाई आर
That's right. Lovely answer. Ye copy kar lo. फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम से. कॉपी कर लिया सभी ने? नो. हाँ बिठा दूं प्यारे बच्चों. डियर स्टूडेंट्स कैन आई रब आउट? यस सर. ओके. अरे एक मिनट चला मैं बैठा. अरे स्क्रीनशॉट ले लेना अभी. स्क्रीनशॉट ले ले. चल बाद में कॉपी कर लेना. बिठाऊं? हाँ होगा. Okay, now we start with problem. I'll write data, require any solution. Given ko main kabhi karu to jeevan, kyunki yehi hamara problem ka jeevan hota hai. Given se hum log sab kaam chalu karte hain. Given to find. Given to find and then solution. And solution. Okay. एक एक करके हम लोग देखेंगे. मैं चाहता हूं आसिफ रजा आपके पास बुक है बेटा? आसिफ रजा. यस सर. आप क्वेश्चन नंबर मैं बोलूंगा कौन सा मैंने अभी देखा था किधर गया. क्वेश्चन नंबर 74 पढ़ो. पेज नंबर में डिफर द सरफेस टेंशन ऑफ वाटर इज ऐसा लिखा है द सरफेस टेंशन ऑफ वाटर इज 0.072 न्यूटन पर मीटर. फाइंड द वर्टिकल फोर्स रिक्वायर्ड टू डिटेक्ट अ फ्लोटिंग पिन ऑफ लेंथ 2.5 सेंटीमीटर फ्रॉम द सरफेस ऑफ वाटर. देयर इज अ पिन हुज लेंथ इज कितना 2.5 सेंटीमीटर. फिर भी एक पिन यानी क्या हो गई जो मैंने डायग्राम दिया था उसके अंदर पिन का मतलब क्या होगा. व्हाट इज पिन? मैंने वर्ड पिन नहीं लिखा था इन दिस टेबल. व्हाट पिन विल रिलेट टू फ्रॉम द एंटायर टेबल? नीडल. दैट्स राइट. तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो ये न्यूटन मीटर है और ये सेंटीमीटर है. तो पहले लेंथ को कन्वर्ट करेंगे हमको मीटर में. ओके लेट मी आस्क दिस. किसको पूछो? हुसैन दागीना. हुसैन दागीना 1 सेंटीमीटर इज हाउ मेनी मीटर? 10^2. दैट्स रॉन्ग आंसर. वेरी बैड आंसर. मुझे अब बताएगा आफिफ को तो आता होगा. लेट मी माज तुमको भी आता होगा. माज बोलो. सर 10^1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 10^-2. That's right. अरे ध्यान रख 2.5 सेंटीमीटर इज नथिंग बट 2.5 इनटू 10^-2 मीटर. ऑलराइट. देयरफॉर लेंथ इन कांटेक्ट विल बी 2L. सरफेस टेंशन का फार्मूला इज F/L. बट देयर आर आस्किंग फोर्स. देयरफॉर फोर्स इक्वल टू P इनटू L. कितना है 0.072. लेंथ कितना है 2 इंटू 2.5 इंटू 10^-2. वेन यू सिंप्लीफाई दिस यू आर गोइंग टू गेट द आंसर 3.6 इंटू 10^-3 मीटर. एक बार फिर से रूलर मार देता हूं आपके सामने. देखिए
सरफेस टेंशन ऑफ वाटर हैज बीन गिवन, हमको बोला एक पिन उसकी लंबाई 2.5 सेंटीमीटर है तो उसके ऊपर कितना फोर्स एक्ट कर रहा है ड्यू टू सरफेस टेंशन, और ना उसके ऊपर कितना फोर्स एक्ट कर रहा है सरफेस टेंशन के कारण, तो बिकॉज लेंथ ऑफ रिंगल इज 2.5 सेंटीमीटर, दैट इज 2.5 टू 10 टू माइनस 2 मीटर, लेंथ इन कॉन्टैक्ट फॉर रिंगल इज ट्वाइस इट्स लेंथ, सरफेस टेंशन का फॉर्मूला एफ बाय एल, देयर आर सीइंग फोर्स, तो फोर्स का आंसर टी इनटू एल, P as it is 0.072, but L is 2L. अच्छा इनपुट करते हैं T into 2L लिख देता हूँ, forget it ना, तो कैसे आया मालूम पड़ेगा T into 2L. Alright. For P की वैल्यू ये रही, यहाँ से यहाँ 2 as it is और L ये रहा, simplify और get into it, this is the answer. I hope that's clear to everyone. बात समझ में आई सभी को? अब आ जाइए नंबर 77 पे, 75 76 के लिए आपको होमवर्क करना है नंबर 77. हाँ कौन बताएगा 77? रीड करो आसिफ. A beaker of radius 10 cm is filled with water. Calculate the force of surface tension on any diametrical line of its surface. Surface tension of water is 0.075 newton per meter. देखो, एक बीकर है, इसका रेडियस दिया है 10 सेंटीमीटर, जिसका रेडियस दिया है 10 सेंटीमीटर, ऑलराइट, और हमको बोला गया है कि किसी भी डायमेट्रिकल लाइन पे सरफेस टेंशन निकालो. मुझे एक बात बताओ, करें से दिस इज द डायमीटर, डायमीटर की लेंथ कितनी होगी? इफ रेडियस 10 सेंटीमीटर तो डायमीटर की लेंथ कितनी? 20. दैट विल बी 20 सेंटीमीटर. Don't you agree? It is as good as needle of length 20 centimeter. It is as good as needle of length 20 centimeter. Or needle of length 20 centimeter. So what will be the length in contact? Will be 2 times total. That is 2 into 20, yane 40 centimeter. That means this will be 40 into 10 raised to minus 2 meter. Any diametrical line. इसने गलत किया है, सॉल्यूशन इसका रॉन्ग है. एंड व्हाट इज सरफेस टेंशन? टी इनटू एल, टी कितना है? 75 इनटू 8 गुणा 3, 10 रेस टू माइनस 3, लेंथ कितना है? 40 इनटू 10 रेस टू माइनस 2. And that is equal to 75 into 4 into 10 raised to minus 4. 75 duni 300. 300 duni 6. 150 duni 300. Actually, it's my wrong here solution. क्योंकि डायमीटर की लंबाई 20 सेंटीमीटर है, उसने क्या किया मतलब मैं रेडियस का डबल कर दिया, जबकि पूछा है डायमेट्रिकल लाइन, इसलिए इट इज रॉन्गली सॉल्व बाय द बुक. देखो मैं आपको समझाता हूं, मैं एक बार रूलर मारता हूं, पहले कॉपी कर लो इसको, इसको कॉपी कर लिया जाए देन आई टेल यू. ओके अंडरस्टैंड, हमें बोला गया कि भाई एक बीकर था, उसकी रेडियस 10 सेंटीमीटर, बीकर मैंने है ना, बीकर खाली टॉप पार्ट दिखाया, पूरा बीकर नहीं दिखाया मैंने. एक्चुअली बीकर तो ऐसा होता है, लेकिन मैंने ऊपर का सर्कल यहाँ पे दिखाया ऐसा, और उसकी रेडियस कितनी दी है? 10 सेंटीमीटर, और उन्होंने डायमेट्रिकल लाइन बोला, इसलिए डायमीटर हो गया 20 सेंटीमीटर. ऑलराइट, डायमेट्रिकल लाइन मींस एज गुड एज अ नीडल बीइंग प्लेस्ड अलोंग द डायमीटर,
दोनों साइड पे फोर्स एक्ट करता है ना, नीडल के तो इधर भी और इधर भी, इसलिए लेंथ इन कॉन्टैक्ट विल बिकम 2L, रेडियस 10, तो डायमीटर कितना 20, तो टोटल लेंथ इन कॉन्टैक्ट विल बी 2 इनटू 20, दैट इज 40, दैट इज 40 इनटू दैट इज टू माइनस 2 मीटर, सरफेस एंड F बाय L, F विल बी T इनटू L, T की वैल्यू यहां से उठाई, मैंने 0.075 को लिख दिया, 75 इनटू 10 रेस्ट टू माइनस 3 न्यूटन पर मीटर, लेंथ यहां से उठाया, और ये सिंपल आंसर, डबल आंसर आया, पूरा आंसर रॉन्ग है, चेंज कर लो उस आंसर को, आई होप दैट इज क्लियर टू एवरीवन, 77 के बाद विल डू 78, कॉपी कर लिया सभी ने, ये कॉपी किया सभी ने, ओके देखो प्रॉब्लम जितना सॉल्व करोगे ना उतना आपका सब्जेक्ट स्ट्रांग हो जाएगा एकदम, इसलिए सॉल्व प्रॉब्लम को भी बिना देखे सॉल्व करोगे ना तो आपकी सिचुएशन बिकॉज़ यू कैन लर्न बाय हार्ट द प्रॉब्लम, ओके 78 रीड करो आसिफ, अ ग्लास ट्यूब हैज इनर डायमीटर 1 मिलीमीटर एंड आउटर डायमीटर 1.1 मिलीमीटर, व्हेन इट इज स्टेप्ड वर्टिकल एंड पार्शियली डिप इन वाटर कैलकुलेट द डाउनवर्ड पुल ड्यू टू सरफेस टेंशन, outer diameter when it is kept vertical and partially calculate the downward pull, pull yani kya hota hai, anybody can tell me, pull yani surface tension ya force, pull push, pull ya push kya hota hai, force hota hai, dhyan rakho, aur yahan pe surface tension isliye nahi ho sakta kyunki surface tension ki value to di hui hai, कितना दिया है 75 डायन पर सेंटीमीटर, ओके आपको पता है 1 मिलीमीटर यानी कितना सेंटीमीटर, कोई मुझे बताएगा कॉमन सेंस से 1 मिलीमीटर कितना सेंटीमीटर, अपना फुट पट्टी रूलर देखो मिलीमीटर और सेंटीमीटर में क्या है रिलेशन, एनीवन रॉन्ग आंसर होगा तो चलेगा कोई प्रॉब्लम नहीं, 10 रेस टू माइनस 10 सेंटीमीटर, 1 मिलीमीटर इज 10 रेस टू माइनस 10 सेंटीमीटर, माय गॉड आफीफ दिस इज वेरी आउट ऑफ द बॉक्स, नो सर वन सर 10 रेस टू माइनस 1 10 रेस टू माइनस 1 10 रेस टू माइनस 1 वाला कौन है, नहीं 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 सर, मैं यानी कौन सर, अरे नहीं बोल रहा हूं हुसैन, अच्छा नहीं लगा था लेकिन ये आंसर तुम्हारा बहुत प्यारा आंसर है, मैं बताता हूँ कैसे याद रखिएगा, अगर आप अपने रूलर का 1 सेंटीमीटर देखो, 1 सेंटीमीटर उसके अंदर कितने मिलीमीटर होते हैं, खाली गिनो टक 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 कितने मिलीमीटर होते हैं, 1 सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, अरे देखो ना यार रूलर के अंदर देखो ना बचपन से रूलर, 10 10 10 10